झींगुर सिकेडास अपना ज्यादातर जीवन जमीन के नीचे बिताते हैं, जहां वे पेड़ों की जड़ों रस चूसते रहते हैं। साल दर साल अरबों झींगुर अंधेरे में छिपे रहते और धीरे धीरे बढ़ते जाते। फिर पूरे 17 साल बाद वे सब जमीन से बाहर निकलने लगते। अरबों की संख्या में झींगुर एक साथ निकलते हैं, पेड़ों, बाड़ और सड़कों को ढक देते हैं। हर मादा झींगुर पेड़ों की टहनियों में सैकड़ों अंडे देती। जब ये अंडे फूटते हैं तो छोटे छोटे बच्चे नीचे जमीन पर गिरते और मिट्टी के अंदर खुदाई कर लेते, और इस तरह पूरा चक्र फिर से शुरू।